बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी मोहम्मद व अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। आज आपके लिए नुस्खा लाया हूँ हिचकी का इलाज। हिचकी एक बड़ा तकलीफ दे मर्ज़ है। इंशाअल्लाह ऐसा नुस्खा आपको बताऊँगा कि हलक से नीचे उतरते ही इंशाअल्लाह हिचकी बंद। सबसे पहले गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे ज़रूरतमंद हज़रात भी इससे फ़ायदा उठाएँ। मेरे और आपके लिए सदका जारिया बने। इसकी के लिए आपने लेना है 1 तोला यानी 10 ग्राम बड़ी इलायची। 2 कप पानी में उबाल लें। जब पानी उबलते उबलते 1 कप रह जाए उसको छान कर पी लें। इंशाअल्लाह पहला घूंट हलक से उतरते ही हिचकी मुकम्मल बंद हो जाएगी। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।